अरे यार मुझे समझ में नहीं आता कि ये लोग इतनी बड़ी गाड़ी लेके आ क्यों जाते हैं। कमीनों, आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। निकल बाहर। अरे इस ट्रक की तो बात ही कुछ अलग है। मैं तो तुम्हारी लड़की को उड़ा के ले चला भाई। लड़की डर गई, लड़की डर गई। तेरे साजन के पास तुम्हें फिर से ले जाऊंगा ससुरी। ससुरी चली साजन के पास। लो गाड़ी पलटी हो गई। अरे अरे बाबा, अरे बाबा, अरे Hey, come on, man, out of the way! उधर साले, ये आ गया बीच में। भाग यहाँ से। अब देखो मैं दिखाता हूँ मजा। ये हुआ। रोक रोक गाड़ी रोक। ये देख, ये बीच में आ गया बाइक वाला। रुक, ए जीप वाले भैया रुको। ओए Hey, roll up! ओ भाई, सुनो भाई। एक्सक्यूज मी, आई नीड योर कार प्लीज। Get the fuck out! Shit! Man, look the fuck out! You son of a bitch! You know what? Fuck this. Hey, it's in your Fucking kitchen. fucks, dude. Shit! आंटी जी प्रणाम। खाइएगा घुसा। अरे और एक गाड़ी। रेल गाड़ी रे, अबे रेल गाड़ी नहीं। हाँ, और एक आ गया ये बड़ी गाड़ी लेके। अबे बाहर निकल, बाहर निकल साले, बाहर निकल, बाहर निकल साले। Man, you hit me! अब मैं देखो मैं, अबे वो देखो उधर और एक, अरे पीछे और एक। अरे पुलिस आ गई। अरे बाबा भागो यहाँ से। अरे बाबा, अभी देख तुमको करता हूँ मैं क्या। नाग हूँ मैं, नाग, काला नाग। भी मजा लिए, मौत को छुके से निकल जाता हूँ।